अस्सलाम वालेकुम। कैसे खैरियत में? ठीक हैं। आज हम मौजूद हैं यहाँ पे मरगला में। इस मशीन का पत्थर बड़ा प्यारा आया है और यहाँ से हम लोड कर रहे हैं आज गाड़ियाँ आधी प्योर की। हाँ जी, आधी प्योर की। आधी प्योर लंका में भी यूज़ होती है, प्लाजा वगैरह वाले उसको इस्तेमाल करते हैं कंक्रीट वगैरह के लिए। तो आप लोग इसे देख सकते हैं। ज़ियारत मार्केट है।